जय भीम। हेलो गाइस, कैसे हो आप? स्वागत है आपका एक और तबाही वाले गेम प्ले में। और आज हम उतरे हैं आइसलैंड पर और यहाँ पर एक स्कॉट आई थी और हमने उसे इजीली निपटा दिया है। और गाइस, मैं रिकॉर्डिंग ऑन करना भूल गया क्योंकि मुझे पता नहीं था पहले। Enemy down! Enemy down! और गाइस, हमें मिल जाती है M416 और हम निकलते हैं आगे की ओर। और जल्दी से अब चलते हैं बंदों की खोज में क्योंकि हमारे किल बहुत कम है। Enemy! Enemy down! और हमारा फ्रेंड हमारे लिए गाड़ी लेकर आ गया है और अब चलते हैं बंदों की खोज में। इधर दो बंदे खड़े थे और हमने उनको पिच के हम कर दिया। Enemy down! Location. गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तब तक कि एक सांप सामने लेटा हुआ था और हमने उसे पेल दिया। गाइस, महाकाल के आशीर्वाद से लाइक एंड सब्सक्राइब ठोक देना। Enemy down! फोटो करके हम चलते हैं आगे की ओर। तब तक कि मेरा टीममेट बोलता है कि उसके पास बंदा है और देखते हैं। लेकिन यहाँ पर रेड जोन चल रहा था, इसके कारण हम नहीं जा पाए और सामने एक बंदा था जिसके बारे में बता रहा था। और अब चलते हैं उसके पास गाड़ी से।
तीनों किल हम ही को लेना है। Enemy! Enemy down! Enemy! इस ब्लॉक में तो कुछ खास नहीं था, इसलिए हमने उस ब्लॉक को नहीं उठाया। और हमने उसने में टोक दिया और उसको भी इजी